मेरी पहली कविता का शीर्षक है अलग राह बना। भीड़ संग मत चल अपनी राह बना। भीड़ संग मत चल अपनी राह बना। भीड़ संग मत चिल्ला अपना सुर लगा। भेड़ चाल मत चल शेर चाल दिखा। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है हारी सोच से निकला। कभी मायूस कभी तन्हा सा रहा। कभी मायूस कभी तन्हा सा रहा। कभी हताश कभी दुखी सा रहा। पर जब लड़ा जबरदस्त लड़ा। खुद की हारी सोच से बाहर निकला। पहले ऊंचे पर्वत देखकर सहम सा गया। पर जब चल पड़ा तो शिखर तक गया। भीड़ रेस की देखकर डर सा गया। पर जब दौड़ा तो अंत तक गया। खुद को हमेशा कम आका। जब खुद को झोंका खुद को जाना। अपनी सोच की बेड़ियों में कैद सा रहा। जब जोर लगाया बेड़ियों को धागे की तरह तोड़ता गया। खुद की हारी सोच से बाहर निकला। मेरी तीसरी कविता का शीर्षक है हमने जीना सीख लिया। कुछ जिंदगी हमें धकेल रही है। कुछ जिंदगी को हम धकेल रहे हैं। जिंदगी के बवाल में मन में सवाल है। जिद है कुछ कर गुजरने की। कर लिया है खुद को दूर खबरों के शोर से। निकल चुका हूँ बड़बोले लोगों की महफिल से। बढ़ चुका हूँ दिशाहीन लोगों से आगे। ढूंढ ली है प्रकृति में खुशियाँ। मिल गया है नेकी का फ़लसफ़ा। कर ली है तन्हाइयों से दोस्ती। खुद के सवाल और खुद के जवाब ढूंढना सीख लिया है मैंने। मैं अब मन की नहीं सुनता मन मेरी सुनता है। हाँ, जिंदगी जीने का तरीका सीख लिया है मैंने। मेरी अगली कविता है मेरे निशान मिटा देना। जब मैं इस दुनिया से चला जाऊं मेरे निशान इस तरह मिटा देना। मुझे लकड़ी की चिता से नहीं बिजली से मिटा देना। और ले लेना मेरे शरीर का हर अंग और किसी बीमार की जान बचा लेना। और राख को मेरी गंगा में बहाकर उसे प्रदूषित मत करना। हो सके तो उसे खेतों में डालकर उर्वरक बना देना। और कर सको तो 13वीं पर मेरी बस्ती के गरीब बच्चों को भोजन करा देना। तुम इस तरह मेरे निशान इस धरती से मिटा देना। मेरी अगली कविता है पहाड़ की शांत रातें कर देती हैं अभिभूत। दूर गांव की लाइट टिमटिमाते जुगनू जैसे। नदी की कलकल गूंज और आसमान में फैली आकाशगंगा बाहें फैलाए बस खींचती है अपनी तरफ। न शोर न शराबा बस झिंगुर की आवाज़ें। मन बस शांत रहकर सांस लेता है। न टीवी न्यूज़ चैनल का हल्ला न फ़ोन की टर्टर। बस शांत रात मदहोश रात। और हाँ, लकड़ी के चूल्हे का खाना और अपने ज़माने का गाना बहुत मज़ा आता है। मेरी अगली कविता है आईना। हर इंसान के लिए ज़रूरी है आईना। अपने को आंकना आसान नहीं होता। आदमी अपनी ताकत से होता है अनजान। मन का आईना सब कुछ नहीं दिखाता। कुछ चीज़ों के लिए ज़रूरी है बाहरी आईना। वो आईना उसका दोस्त गुरु या कोई भी हो सकता है जो बेझिझक बता सके उसकी कमियां।
वो आईना उसका दोस्त, गुरु या कोई भी हो सकता है जो बेझिझक बता सके उसकी कमियां। और आईने में देखना ज़रूरी भी है जब दुनिया के साथ चलना हो। आईना दूर करता है मन में पड़ी गलतफहमी को। आईना दूर करता है मन में पड़ी गलतफहमी को। आईना दिखा देता है नए आयाम, नई दिशा। आईना दिखा देता है नए आयाम, नई दिशा। और हाँ, आईना आईने में भी फ़र्क करना ज़रूरी है। और हाँ, आईने में भी फ़र्क करना ज़रूरी है। गलत आईना भ्रमित भी कर देता है। मेरी अगली कविता है समीकरण। एक समीकरण से अटके हैं ब्रह्मांड, तारे और नक्षत्र। एक समीकरण से अटके हैं ब्रह्मांड, तारे और नक्षत्र। समीकरण के बदलते ही हो धरती में उजाला और अंधेरा। समीकरण के बदलते ही हो धरती में उजाला और अंधेरा। धरती के समीकरण बदलते ही डोले धरती, फूटे पहाड़। धरती के समीकरण बदलते ही डोले धरती, फूटे पहाड़। समुद्री समीकरण बदलते ही आ जाती है सुनामी। समुद्री समीकरण बदलते ही आ जाती है सुनामी। तापमान के समीकरण से बनते हैं बादल, बारिश और बर्फ। तापमान के समीकरण से बनते हैं बादल, बारिश और बर्फ। देशों के बनते बिगड़ते समीकरण कर देते हैं दुनिया को तबाह। देशों के बनते बिगड़ते समीकरण कर देते हैं दुनिया को तबाह। समाज के डोलते समीकरण, समाज के डोलते समीकरण करवा रहे हैं दोस्तों में दुश्मनी और दुश्मनों में दोस्ती। समाज के डोलते समीकरण करवा रहे हैं दुश्मनों में दोस्ती और दोस्तों में दुश्मनी। भावनाओं के बिगड़ते समीकरण, भावनाओं के बिगड़ते समीकरण ला देते हैं परिवारों में कलह। भावनाओं के बिगड़ते समीकरण ला देते हैं परिवारों में कलह। जब तक जब तक जब तक घूमते रहेंगे ग्रह, तब तक बदलती रहेगी स्थिति और परिस्थिति। समीकरण की गफलत में रहना ही सबसे बड़ी गलतफहमी है। समीकरण की गफलत में रहना ही सबसे बड़ी गलतफहमी है। मेरी अगली कविता का शीर्षक है तेरा खुदा मेरा भगवान अलग कैसे। तेरा खून मेरा खून एक जैसा, तेरा गम मेरा गम एक जैसा, तेरी खुशी मेरी खुशी एक जैसी, हमारा दर्द और दवा एक जैसी। तेरा अन्न मेरा अन्न एक जैसा, तेरी हवा मेरी हवा एक जैसी, तेरी धरती मेरी धरती एक जैसी। फिर तेरा खुदा मेरा खुदा अलग कैसे। फिर तेरा खुदा मेरा खुदा अलग कैसे। धन्यवाद।